Good morning, dear student. Today our subject is Value Education Standard 4th. Chapter 8 The Great Mountain. Great मतलब बहुत बड़ा, mountain मतलब पहाड़. There was a great mountain which was so high that it might have been the highest mountain in the whole world. एक बहुत बड़ा पहाड़ था और बहुत ऊंचा था, तो उसको दुनिया का सबसे बड़ा पहाड़ माना जाता था. सो इट हैड वेरी फ्यू माउंटेन फ्रेंड्स. इसी वजह से उसके कुछ ही पहाड़ दोस्त थे. ओनली द बिग एंड फ्लफी क्लाउड्स कुड रीच इट्स पीक. उसकी चोटी पर सिर्फ बड़े बड़े नर्म और भरे भरे मुलायम बादल ही पहुंच सकते थे. दे बिकम द बेस्ट फ्रेंड्स. इस वजह से वो लोग अच्छे दोस्त बन गए. द माउंटेन गॉट अ लॉट ऑफ फन. माउंटेन को बहुत मज़ा आता था. When it used to poke its pointed summit into their fluffy and snowy whiteness. माउंटेन को कब मज़ा आता था? जब जो नरम मुलायम जो बादल है उसके अंदर उसकी जो चोटी थी, शिखर पहाड़ की चोटी होती है, वो जब बादलों में ऐसे बादलों को चुभो देते तो माउंटेन को बड़ा मज़ा आता था. इट सीम दैट इट टिकल देम. ऐसा लगता था जैसे वो उसको गुदगुदी कर रहा हो. द क्लाउड्स वुड बर्स्ट इंटू लाफ्टर. अब हमको कोई गुदगुदी करता है तो हमें कैसे ज़ोर की हंसी आती है, इस तरीके से बादल को भी हंसी आती है बहुत ज़ोर की. एंड समटाइम्स दे वुड इवन लाफ सो हार्ड. कभी कभी ऐसा होता कि दोनों बहुत ज़ोरों से हंसते. दैट दे वुड क्राई. और उसकी वजह से रोने भी लगते. एंड देन इट वुड रेन ओवर द अर्थ बिलो. और उसी वजह से बादलों के ज़ोर से हंसने की वजह से उसको रोना आ जाता. और उसी वजह से हमारी जो ज़मीन है अर्थ है उसके ऊपर क्या होती? बारिश. दे बिगन टू लिव टुगेदर. वो दोनों साथ में रहने लगे हैप्पीली यानी खुशी से. एंड दे वेर फॉन्ड ऑफ ईच अदर. वो एक दूसरे को फॉन्ड ऑफ मतलब पसंद भी करने लगे. वन हॉट समर द सन शोन सो relentlessly that for several days there wasn't a single little cloud in the sky. गर्मियों में सूरज कैसे बहुत तेज़ तपता है, इस तरीके से सूरज तेज़ तपने लगा. धूप हर तरफ धूप ही धूप होने लगी, तो उसके वजह से आसमान में एक भी बादल नज़र नहीं आ रहा था. द माउंटेन फेल्ट वेरी सैड. और उसी वजह से क्या हो गया? माउंटेन उदास हो गया. बिकॉज इट वॉज अनेबल टू सी द क्लाउड. क्योंकि वो बादलों को नहीं देख पा रहा था, इतनी गर्मी थी, तेज़ धूप थी. फाइनली व्हेन इट कुडंट बेयर बीइंग लोनली एंड लॉन्गर. अब क्या हो गया? आखिरकार उसके लिए अकेला रहना बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल हो गया. अब वो ज़्यादा वक्त तक अकेला नहीं रह सकता था, लोनली नहीं रह सकता था. इट आस्क्ड द ग्रेट वाइट स्काई. तो उसने बड़े आसमान से यानी चौड़े आसमान से, यानी आसमान तो कितना बड़ा होता है, हर तरफ फैला हुआ होता है, बहुत बड़ा होता है, पूछा वाई डोंट यू लेट द लिटल क्लाउड्स रन एंड प्ले इन योर बिग ब्राइट ब्लू बॉडी. बोले तुम अपने नीले आसमान को कहने लगा, तुम्हारी इतनी बड़ी बॉडी है, इतने बड़े हो, इतने विशाल हो, तो तुम अपने बॉडी पे क्यों बादलों को भागने और खेलने नहीं देते? द स्काई रिप्लाइड. आसमान ने जवाब दिया, ऑल माई चिल्ड्रन हैव गॉन टू देयर अंकल्स किंगडम. मेरे जितने भी बच्चे हैं वो सब अपने चाचा के राज्य में गए हुए हैं. द किंगडम देयर इज सफरिंग फ्रॉम शॉर्टेज ऑफ वाटर. वह राज्य में गए जहाँ पर सब पानी की कमी से बेचारे सफ़र हो रहे हैं, मतलब में वो उसको पानी की कमी को बर्दाश्त कर रहे. दे वॉन्ट कम बैक अंटिल द प्लेन्स आर ग्रीन एंड फर्टाइल. वो जब तक वापस नहीं लौटेंगे जब तक के जो मैदान है वो हरे भरे और उपजाऊ ना बन जाए. बट आई मिस देम सो मच. I must go to the other kingdom too and meet my friends. The mountain said with sigh. देखो पहाड़ ने उदास होकर कहा कि मैं भी अपने उनको दोस्तों को मिस करता हूँ. बोले बहुत याद करता हूँ, मुझे भी उनके पास जाना है दूसरे राज्य में अपने दोस्तों से मिलने के लिए. The sky said firmly. जो स्काई था आसमान, उसने मक्कमता से यानी दृढ़ होके कहा, यानी मतलब में एकदम रफ एंड टफ कहा, मतलब रफली कहा, यू आर अ माउंटेन. तुम एक पहाड़ हो. एंड माउंटेन आर वेरी हैवी. और पहाड़ बहुत भारी होते हैं. यू कांट फ्लाई लाइक द क्लाउड्स. तुम बादलों की तरह उड़ नहीं सकते. माउंटेन्स ऑलवेज स्टे इन द सेम प्लेस. पहाड़ जो होते हैं वो हमेशा एक ही जगह पर रुकते हैं. वेयर दे आर. जहाँ पर वो हैं.
फ्रॉम दैट डे, उसी दिन से द माउंटेन बिकम सैडर, पहाड़ और भी उदास हो गया। ही थॉट एवरीवन एल्स मूव अराउंड एंड फाइंड एक्साइटिंग न्यू थिंग्स, वो सोचने लगा कि हर कोई आसपास घूमता है या जाता आता है और नई नई चीज़ें ढूंढता है। बट आई हैव टू सिट स्टिल, लेकिन मुझे तो सिर्फ एक ही जगह बैठे रहना है, एक ही जगह रहना है। नो वन वॉन्ट्स टू बी माई फ्रेंड, कोई भी मेरा दोस्त नहीं बनना चाहता। इट वेल हार्टिली, वो खूब मतलब दिल खोलकर रोया। टीयर्स बिगन टू फ्लो डाउन द माउंटेन्स फेस, पहाड़ के चेहरे पे से पानी रोना, जो रो रहा था वो पानी पूरे उसके चेहरे पर बह रहा था। इट वॉज द फर्स्ट टाइम, ये पहला टाइम था इन इट्स लाइफ, उसकी जिंदगी में, व्हेन इट वॉज वेरी सैड, जब वो इतना उदास हुआ। एंड वेप्ट हार्टिली, और बहुत दिल खोल के रोया। द माउंटेन क्राइड सो मच, बहुत जोरों से रोया। दैट अ लॉट ऑफ वाटर फ्लो डाउन द प्लेन्स, उसकी वजह से बहुत सारा पानी, जो रोया तो उसके जो आंसू थे वो कहाँ गिरे, बह के कहाँ गए, मैदान में गए। द ड्राइड एंड क्रैक्ड सॉइल इन द प्लेन बिलो heaved a sigh of relief and started to drink the water thirstily। देखो क्या हुआ बच्चों, वो पानी बहने, जो मैदान में पानी बह के गया आंसुओं का पहाड़ के, तो क्या जो सूखी हुई और दरारों वाली जो ज़मीन थी वो क्या हो गया, उसने राहत की सांस ली। वो बहुत तड़प रही थी, हीव्ड हो रही थी, मतलब तड़प रही थी। साई ऑफ रिलीफ, उसने चैन की सांस ली। एंड स्टार्टेड टू ड्रिंक द वाटर थर्स्टिली, जैसे पानी प्यासा कैसे पानी पीता है उस तरीके से वो प्लेन मैदान ने, उस जमीन ने, मैदान की जमीन ने पानी को पी लिया, एकदम प्यासे की तरह फटाफट चूस लिया। इवन बिफोर द एंड ऑफ द डे, दिन ढलने से पहले, द प्लेन वॉज कवर्ड विथ फ्रेश ग्रीन ग्रोथ, पूरा जो मैदान था वो हरी हरी घास से, हरी हरी घास वहाँ पर निकल गई थी, निकल गई थी, तो पूरा मैदान भर गया था। द प्लेन बिकम वेरी हैप्पी, मैदान क्या हुआ, बहुत खुश हो गया। एंड थॉट टू थैंक द माउंटेन, और उसने सोचा कि भाई मैं पहाड़ का शुक्रिया अदा करूं। द प्लेन कॉल्ड आउट द माउंटेन, ओ माउंटेन हैव अ लुक अपॉन मी, प्लेन ने, जो मैदान था वो पहाड़ को उसने चिल्लाया कि अरे पहाड़ मेरी तरफ देखो। थैंक यू फॉर सेविंग मी फ्रॉम अ सच अ टेरिबल फैट, बोले मुझे टेरिबल यानी भयंकर, फैट मतलब नसीब, बदनसीबी से, बदहाली से बचाने के लिए, मुझे बचाने के लिए तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। योर वाटर इज सो प्योर, तुम्हारा पानी बहुत ही पवित्र है, शुद्ध है। दैट इट हैज़ हील ऑल माई वाउंड्स, उसकी वजह से मेरे पूरे जितने घाव थे सब भर गए। लुक हाउ मच योर वाटर हैज़ चेंज मी, देखो तुम्हारे पानी ने मुझे कितना बदल दिया है। द माउंटेन वॉज सो सरप्राइज टू हियर इट, माउंटेन मतलब पहाड़, वो सुनकर बहुत हैरान रह गया। एंड इट स्टॉप क्राइंग, और रोना बंद कर दिया उसने। टिल देन नोबडी हैड स्पोकन टू इट लाइक दैट, क्योंकि इस तरह से पहाड़ से पहले किसी ने बात नहीं की थी। द माउंटेन्स आर वेरी हाई, पहाड़ बहुत ऊंचे होते, एंड द प्लेन्स ले सो फार बिलो दैट द माउंटेन, और जो मैदान होते हैं पहाड़ से बहुत ही नीचे होते हैं, उस पहाड़ के तलहटी में होते हैं, है ना। had below that the mountain had forgotten all about the existence of the plains, पहाड़ के बहुत ही नीचे होते हैं प्लेन्स, मैदान, तो इसी वजह से पहाड़ को पता ही नहीं था कि भाई मेरी तलहटी में भी कोई मैदान है। द माउंटेन लुक डाउन, माउंटेन ने, पहाड़ ने नीचे देखा। एंड वॉच इज इन सरप्राइज, और कैसे देखा, एकदम चौंक गया, देखकर वो चौंक गया। एज इट शो द फ्लोरिशिंग ग्रीन कारपेट, उसने क्या देखा कि हरा भरा एक कारपेट, जैसे हमारे ज़मीन पर घर में कैसे बिछाते फ्लोर पे कारपेट, उस तरीके से मैदान भी हरा भरा, एकदम घास उग गई थी और वो एकदम हरा भरा कारपेट की तरह लग रहा था, फैला हुआ। इट वॉज लुकिंग वेरी फ्रेश एंड ब्यूटीफुल, बहुत ही हरा भरा, खूबसूरत और एकदम तरोताज़ा लग रहा था। द प्लेन वॉज लुकिंग सो ब्यूटीफुल, मैदान बहुत खूबसूरत लग रहा था। दैट द माउंटेन फेल्ट लाइक किसिंग इट, तो पहाड़ को ऐसा लगा कि वो इतना खूबसूरत है, उसको किस करूं। इट वॉज टिंगल विथ डिलाइट एट द थॉट, ये सोचकर ही पहाड़ को गुदगुदी होने लगी, मज़ा आने लगा। इट सीम टू माउंटेन दैट ही हैड गॉट अ न्यू फ्रेंड, माउंटेन को, प्लेन को देख के क्या लगा कि भाई उसको अब नया दोस्त मिल गया है। विच कैन गिव हिम हैप्पीनेस, जो उसको खुशियाँ दे सकता है। एंड कैन प्ले विथ हिम, और उसके साथ खेल भी सकता है।
द ओल्ड वाइज स्काई वॉज नोटिसिंग इट। ये जो बड़ा आसमान था, जो बूढ़ा आसमान था, चौड़ा आसमान था, वो ये सब देख रहा था, ध्यान दे रहा था। एंड सेड, और उसने कहा, नाउ माउंटेन, अब पहाड़, यू सी दैट, तुमने देखा कि यू कैन फाइंड फ्रेंड्स एनीवेयर। एनीवेयर मतलब कहीं पे भी तुम दोस्त पा सकते हो। यू जस्ट हैव टू नोटिस देम, सिर्फ तुमको ध्यान रखने की ज़रूरत है, यानी नज़र करने की ज़रूरत है। द वर्ल्ड इज़ सो बिग, दुनिया बहुत बड़ी है, एंड ब्यूटीफुल, और बहुत खूबसूरत है। दैट यू कैन फाइंड गुड फ्रेंड्स एनीवेयर, तो तुम अच्छे दोस्त कहीं पर भी पा सकते हो। एट एनी टाइम, किसी भी वक्त पा सकते हो। यू शुड हैव फ्रेंडली आइज टू सी देम, तुम्हारे पास एक दोस्ताना नज़र होनी चाहिए उसको देखने के लिए। लाइफ इज़ सो ब्यूटीफुल, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है। डोंट वेस्ट इन वरिंग और वीपिंग, अपना कोई वक्त बोले रोने में और फिक्र करने में बर्बाद मत करो। हैप्पीनेस कैन बी फाउंड इन स्मॉल थिंग्स ऑल्सो, खुशियाँ तो बोले छोटी सी चीज़ में भी मिल जाती है। नाउ थॉट ऑफ द डे, मोरल ऑफ द स्टोरी इज, गुड फ्रेंड्स आर हार्ड टू फाइंड, यानी अच्छे दोस्त पाना मुश्किल है। हार्डर टू लिव, और छोड़ना तो उससे भी ज़्यादा मुश्किल है। एंड इम्पॉसिबल टू फॉरगेट, और उनको भूलना तो बहुत ही मुश्किल है, इम्पॉसिबल है, अशक्य है। बाय फ्रेंड्स।